तो आज वर्कशॉप में आई थी मर्सिडीज़ बेंज मेबैक। इस पर्टिकुलर व्हीकल में इशू था कि इसके रियर के जो ब्रेक पैड्स हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं, इसके जेन्युइन मर्सिडीज़ बेंज के ही ब्रेक पैड्स लगे हुए हैं। बट इन ब्रेक पैड्स में शोरूम में लगते टाइम उन्होंने इसके फिटमेंट में इसको गलत फिट कर दिया था, तो इस वजह से ये कैलिपर को चलने नहीं दे रहे थे प्रॉपर्ली। तो अब हम इसके जो ब्रेक पैड रियर वाली, इससे बहुत ज़ोर से स्क्वीकी नॉइज़ आ रही थी। तो अभी हम आप उसको खोलेंगे कैलिपर को और बताएंगे इसके अंदर क्या मिस्टेक है। हिल ही नहीं रहा, टायर ही नहीं हिल रहा। तो हमने इसके ब्रेक पैड निकाले बाहर, तो इसमें हमने डायग्नोसिस किया कि ये किसी ने इसको गलत इंस्टॉल कर दिया था। ये वाला रहना चाहिए बाहर की तरफ, तो इसको किसी ने अंदर इंस्टॉल कर दिया था, और ये वाला रहना चाहिए अंदर की तरफ, तो इसको किसी ने बाहर इंस्टॉल कर दिया था। जो उसका पिस्टन होता है वो इसको यहाँ से प्रेस कर रहा है, और ये जैसे अनइवनली जो वेयर हुआ है ये उस वजह से हुआ है। तो इसको सही तरीके से रिप्लेस करेंगे और उस आवाज़ को रिमूव करेंगे। No warning lights for brake pads.